तो है गाइस, व्हाट्सअप, वेलकम बैक टू टुडेज वीडियो। मैं आज एक वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मेरे पीप साइट एयर राइफल की अनबॉक्सिंग वीडियो में एक कमेंट आई थी कि हमारे साथ ऐसा प्रॉब्लम हुआ है, तो हम अभी उस प्रॉब्लम को कैसे हैंडल करें। तो मैं चाहता तो उस क्वेश्चन का आंसर वहीं कमेंट में दे सकता था, लेकिन मुझे लगा कि अभी जो शूटर्स है, बहुत सारे शूटर्स ऐसे हैं जो इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे होंगे, तो सभी को इसका सोल्यूशन मिल जाए, इसके लिए मैं एक वीडियो बना रहा हूँ। तो लेट्स बिगिन। तो वो कमेंट मुझे कुछ इस तरह से आई थी कि एक राम प्रकाश सिंह करके है जिसकी राइफल बिगड़ चुकी है, उसने सेकेंड हैंड ली थी 1.5 लाख में वल्थर LG 400। तो अभी उसका क्या करे, नई राइफल कैसे ले, कौन सी ले, उसके सारे रास्ते अभी मैं आपको बताऊंगा कि आपके साथ वल्थर LG 400 ने किसी भी वेपन में ऐसा ना हो। उसके लिए मैं एक बात आपको पहले ही बता दूं कि जब भी आप कोई भी वेपन खरीदे तो कभी भी सेकेंड हैंड मत लेना, क्योंकि मैंने बहुत बार ऐसा देखा है कि जो राइफल्स होती है वो सेकेंड हैंड में लेते हो, तो जो लोग नहीं लेते हैं वो पहले यूज़ करते हैं और जब उसे सेल करनी होती है तो उसके अंदर से जो ओरिजिनल कंपनी के पार्ट्स होते हैं वो निकाल लेते हैं और डुप्लीकेट पार्ट्स फिट करते हैं। हमें पता नहीं होता कि कौन सच्चा है और कौन झूठा है, तो हमें प्रीफर तो नहीं ही करनी चाहिए। तो 10 लोग अगर सेकेंड हैंड वेपन लेते हैं तो उसमें से 6 लोग ऐसे होते हैं कि जिसको बिगड़ी हुई या कैसी भी खराब राइफल या पिस्तौल मिलती है। तो यार कभी भी सेकेंड हैंड राइफल या पिस्तौल परचेस मत कीजिए। और अगर आपने ये कर लिया है तो अब आपको क्या करना चाहिए, अगर कोई प्रॉब्लम है तो आपको पहले उस सेलर के पास जाना चाहिए, उसे कांटेक्ट करना चाहिए। मैं 90% श्योर हूँ कि वो सेलर आपकी हेल्प नहीं करेगा, क्योंकि उसे तो प्रॉफिट करना होता है, तो वो आपसे कर लिया उसने। और जो मेड इन जर्मनी के वेपन्स होते हैं, कोई भी होते, चाहे पिस्तौल में मोरिनी हो, वल्थर हो, स्टेर हो, या फिर राइफल में वल्थर हो, या कोई भी और आप जो कोई भी इम्पोर्टेंट वेपन देख ले, उसमें कभी भी वारंटी या गारंटी कुछ नहीं आता है। तो अगर आपके साथ ऐसा कभी भी कुछ होता है तो सेलर आपकी हेल्प ना करे तो आप आपकी आसपास जो कोई भी सर्विस स्टेशन है राइफल का, उससे कांटेक्ट कर सकते हैं, जो आपको ऑनलाइन देखने को मिल सकता है गूगल में, या फिर आप अपने आसपास के जो फ्रेंड सर्कल है शूटर्स का, या फिर आपके कोच है, उससे कांटेक्ट कीजिए। और उसके बाद अगर कुछ भी ना हो तो फिर आप अपनी कंप्लेन कंपनी में लिखवा सकते हैं। अगर कंपनी ने आपको अच्छी तरीके से रिस्पॉन्स दिया तो वो उसका जो सर्विस स्टेशन होगा आपके नियर बाय वहाँ पर भेजेंगे और वहाँ पर आपको सर्विस करवा के देंगे। और अगर कोई कंपनी है जो आपको रिप्लाई नहीं दे रही है, सर्विस स्टेशन नहीं है, तो लोकल सर्विस स्टेशन पर जाइए। आप ये मत प्रीफर कीजिए कि वल्थर है तो वल्थर के सर्विस स्टेशन पर ही जाना है, किसी भी और सर्विस स्टेशन पर जाइए और वो आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। हाँ, थोड़ा सा चार्ज लेंगे वो लोग, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा कॉस्ट आता है, तो वो आपसे लेंगे, कोई बात नहीं। पर उससे पहले ये ज़रूर जान लेना कि राइफल ठीक होगी तो उसमें डुप्लीकेट पार्ट कितने डालने होंगे, क्योंकि कई बार ऐसा मैंने देखा है कि जो ओरिजिनल वेपन्स होते हैं वो बिगड़ जाते हैं, तो उसके ओरिजिनल पार्ट निकाल कर डुप्लीकेट डालना होता है। अगर आप उससे वो पूछेंगे नहीं तो वो बहुत सारे डुप्लीकेट पार्ट फिट कर देंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा और आपसे वो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कर लेंगे। तो ऐसा कभी मत कीजिए। सो आपको मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ, कभी भी सेकेंड हैंड वेपन ना लें। अगर लिया है और प्रॉब्लम है तो सेलर से कांटेक्ट कीजिए, सेलर से ना हो तो आप अपने कोच या शूटर्स फ्रेंड्स के साथ डिस्कस कीजिए। अगर वो भी ना हो तो कंपनी से कांटेक्ट कीजिए, और उससे भी ना हो तो लोकल स्टोर्स पे जाइए। ये 5 रास्ते हैं आपके पास, इससे आप अपने वेपन से कुछ भी कर सकते हैं। और अगर कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि जिसमें आपका वेपन ठीक होने ही नहीं वाला है तो आप उसे बेच दीजिए। उसमें हाँ आपको लॉस होगा थोड़ा बहुत, लेकिन आप कुछ कर भी नहीं सकते। उस खराब वेपन को आप अपने घर में संभाल के रखेंगे तो भी आपको लॉस है, उससे तो अच्छा है कि आप उसे बेच दें। तो उसे बेचकर एक अच्छा सा नया वेपन ज़रूर लें। और मेरे साथ भी ऐसा हुआ था। मैंने जब ओपन साइट राइफल मेरी खरीदी थी, पहले मैंने आपको दिखाया था, मेरा सेकेंड वीडियो ही था, तो मेरे साथ ऐसा हुआ था कि राइफल में प्रॉब्लम हो गई थी। तो मैंने कंपनी से कॉन्टेक्ट किया था, तो कंपनी ने मुझे अच्छा रिस्पॉन्स दिया था। उसने मुझे उसके सर्विस स्टेशन पर फ्री में रिपेयरिंग करवा दी थी। मैंने पहले भी बोला था, सिर्फ एक ही दिन में मुझे रिपेयर करके दिया था। तो ऐसा हो सकता है कि अगर आपको कंपनी अच्छा रिस्पॉन्स दे तो ये हो सकता है। और अगर अब भी आपको कोई क्वेश्चन है या कोई सोल्यूशन नहीं मिला है इस वीडियो से आपको, तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा ईमेल आईडी दिया है, उसमें आप मुझे मेल कर सकते हैं। क्योंकि कुछ कंपनियां ऐसी भी है जिसका मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन उसके साथ मेरा पर्सनल कॉन्टैक्ट भी है, तो शायद मैं आपको हेल्प कर सकता हूँ। तो मुझे मेल कीजिए अगर आपको कोई भी
ये हो गई सारी राइफल और पिस्तौल की वेपन की इम्पोर्टेंट बातें। और अब करता हूँ थोड़ी सी पर्सनल बात, क्योंकि ये वीडियो आने में थोड़ी देर लगी है। मैं ज़रा गिर गया था और मुझे थोड़ी सी चोट लगी है, इस वजह से इस वीडियो को भी डिले करना पड़ा। और अभी मेरी एग्ज़ाम भी स्टार्ट है, तो नेक्स्ट वीडियो आने में 1 हफ्ता लगेगा। उसके बाद आप फिर से देखेंगे मेरे रेगुलर वीडियोस, व्लॉग्स एंड इन्फॉर्मेशन वीडियोस अबाउट राइफल शूटिंग। तो अगर वो आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और नीचे बेल आइकन भी है, उसको ज़रूर क्लिक करें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो और वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। इस चोट की वजह से एक और माइनस पॉइंट हो रहा है, मेरी प्रैक्टिस जो है बहुत सारी छूट रही है। और अभी मुझे राम प्रकाश सिंह ने कहा कि आप मुझे उस वेपन जो है पीप साइड का, उसका शॉट फायर करके उसका वीडियो बना के हमें दिखाइए। तो यार ये चोट लगी है तो मैं अभी प्रैक्टिस नहीं कर पा रहा हूँ। और एक बात है कि मैं अभी ओपन साइड में खेल रहा हूँ, तो मेरी पीप साइड में प्रैक्टिस भी नहीं है और चोट भी लगी है, तो अभी मैं वो नहीं कर पाऊँगा। तो उसके लिए थोड़ा सा और टाइम लगेगा, तो मुझे माफ़ करना। लेकिन आपको 2 to 3 मंथ्स तो वेट करना ही होगा, क्योंकि मैं अभी भी ओपन साइड में प्रैक्टिस जारी है। उसके बाद मैं पीप साइड में जाऊँगा, प्रैक्टिस करूँगा और उसके बाद उसका वीडियो डालूंगा मैं यार, तो माफ़ करना। तो बस यार आज के लिए बस इतना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करना, नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, इस वीडियो को शेयर जरूर करना। और अगर कोई सवाल या सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर डालना है। थैंक यू गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई एम देवत जोगिया साइनिंग ऑफ। और एक और बात कहना मैं भूल गया था, जिसे मैं पोस्ट क्रेडिट सीन में डाल रहा हूँ, क्योंकि वो बात तो इस वीडियो से कोई भी रिलेटेड नहीं है। तो कुछ दिनों पहले मैं यूट्यूब स्क्रॉल कर रहा था, उसमें एक चैनल थी जिसका मैं नाम नहीं लूँगा, राइफल शूटिंग के ऊपर ही थी। तो मैंने उसे कमेंट किया था, तो उसने मुझे ये कहा कि भैया आप प्लीज़ हमारी लैंग्वेज इंग्लिश में बात कीजिए, मुझे हिंदी समझ नहीं आती। जिसके सभी वीडियोस इंडिया के थे, वो उसके सभी वीडियोस हिंदी में थे और मुझे कह रहा है कि हमारी लैंग्वेज इंग्लिश में बात कीजिए। भाई सठिया गया है क्या? हमारी नेशनल लैंग्वेज हिंदी है और मदर टंग कोई भी हो, लेकिन इंग्लिश तो नहीं है। तो यार कभी भी यार अपनी नेशनल लैंग्वेज को आप कैसे भूल सकते हो और कोई और लैंग्वेज को आप हमारी कह सकते हैं यार। आई डिसअपॉइंटेड विद दिस यार। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में नीचे कमेंट जरूर करना यार। तो बस यार।